अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम मोहम्मद साजिद फारूकी और आज की इस मुख्तसर वीडियो में हम बात करेंगे खांसी के इलाज पर। खांसी को कतई नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये बात सूरतों में बहुत ही कॉम्प्लिकेशंस पैदा करने का सबब बनती है, लिहाजा इसका बर वक्त इलाज करना बहुत ज़रूरी है। तो आजकल मेरे पास खांसी के काफ़ी केसेस आ रहे हैं डेली बेसिस पर, जिसकी बिना पर मैंने इसके मुतल्लिक अमूमी अवेयरनेस देना ज़रूरी ख्याल किया। तो हम मुख्तसर सी इसकी बुनियादी रीज़न और इसके इलाज पर बात करेंगे, लेकिन ये चीज़ मैं शुरू में क्लियर करता चला जाऊं कि मेरा टॉपिक है सिर्फ मौसमी बदलाव के साथ जिस खांसी का लोग शिकार हो रहे हैं। यानी जैसे ही सर्दी की शिद्दत हुई है, लोग तेज़ी से खांसी में मुब्तला होना शुरू हो गए हैं। उसकी क्या वजह है और उसका क्या इलाज है? जो लोग दायमी मरीज़ हैं, पुराने खांसी के मरीज़ हैं और अक्सर खांसी का शिकार रहते हैं, उन्हें परमानेंट ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। वो अपने किसी करीबी अच्छे मुआलिज के पास जाएं, उससे कंसल्ट करें, अपनी कंडीशन बयान करें और उसकी रेकमेंड करदा तजवीज़ करदा दवा और ग़िज़ा को इस्तेमाल करें। उनके लिए मेरा यही मशवरा है। लेकिन जो टेम्परेरी आर्जी तौर पर मौसमी बदलाव के साथ सर्दी की शिद्दत के साथ खांसी में मुब्तला हुए हैं, तो ये वीडियो इंशाअल्लाह रहमान उनके लिए बेहतरीन है, उनके लिए सोल्यूशन है। इसमें बात करें हम इसकी मुख्तसरन वजह की, तो ये आजकल जिस खांसी का हम शिकार हो रहे हैं सर्दी की शिद्दत के साथ, ये खुश्की की बिना पर होने वाली खांसी। कैसी खुश्की? कि सर्दी की वजह से उरूक खाशिना में, फेफड़ों के हवाई कीसों में, हवाई नालियों में ठंडक की वजह से सुकेड़ पैदा होता है। उससे फिर ब्लड सर्कुलेशन मुतासर हो जाता है और उसके साथ साथ लंग्स में बलगम का जमाव होना शुरू हो जाता है। फेफड़ों के हवाई कीसों में बलगम का जमाव होना शुरू होता है। तो होता यह है कि खांसी दरअसल एक दिफाई हरकत है हमारी बॉडी की, जो ऑटो डिफेंस सिस्टम है हमारी बॉडी का, ये उसकी रेजिस्टेंस है मर्ज के खिलाफ। फेफड़े कोशिश करते हैं, यानी पट्ठों की मदद से जो है वो सीना धकेलता है, फेफड़ों को पुश करता है और खांसी की हरकत को पैदा करता है, जिसके जरिए उनकी कोशिश होती है कि जो रुकावटें बनी हुई हैं हवाई रास्तों में वो ख़त्म हो, वो खारिज हो। लेकिन ठंडक की वजह से, सर्दी की वजह से बलगम का जमाव ही रहता है, फेफड़ों में सुकेड़ ही बना रहता है, ब्लड सर्कुलेशन मुतासर ही रहती है और मज़ीद खांस खांस कर जो है फेफड़े उनमें सोजिश भी हो जाती है, जिसकी वजह से तकलीफ दे खांसी का हम शिकार ही रहते हैं और उससे आसानी से हमें निजात नहीं मिलती। माहियत के तौर पर मैं समझता हूँ कि इतनी मालूमात आपके लिए काफ़ी हैं। अब हम बात करते हैं इसके इलाज की। तो इलाज के लिए सबसे पहले आपको बैरूनी तौर पर खुद को मुकम्मल तौर पर पैक कर लेना है। गर्म लिबास, जराबे पहने, शूज़ पहने, स्वेटर, जर्सी, जैकेट वगैरह, शाल का इस्तेमाल करें, दस्ताने पहने, मुकम्मल तौर पे गर्म लिबास, ताकि मौसम बॉडी पर असरअंदाज ना हो सके। दूसरा काम ये करना है कि सब ग़िज़ाएँ यानी जो अमूमी तौर पर हमारी ग़िज़ा में शामिल है, आलू, मटर, गोभी, चावल, दूध, इन चीज़ों से अवॉइड करना है। ठंडे मशरूबात से अवॉइड करना है। नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करना है और ऑयली चीज़ों से भी इज्तनाब करना है। तेज़ मिर्च मसाला जात वाली चीज़ों से इज्तनाब करना है और जो मैं हमेशा कहता हूँ, आर्टिफिशियल ग़िज़ाओं से इज्तनाब करना है। नेचुरल ऑर्गेनिक फूड आपने इस्तेमाल करनी है। आर्टिफिशियल हर तरह की ग़िज़ाएँ, उनसे इज्तनाब करना है। तीसरे नंबर पर हमें बॉडी को मुनासिब हरारत पहुँचाना है, जिसके लिए अदरक का कहवा भी बहुत अच्छा है। दालचीनी, अदरक और इसमें आप शामिल कर सकते हैं कलवजी। इन तीनों चीज़ों का कहवा भी बहुत अच्छा है और ये मैं आपको स्क्रीन पर कुछ अशिया दे रहा हूँ, साथ मैंने इनके औज़ार भी मेंशन कर दिए हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इन चीज़ों का आप कहवा इस्तेमाल कीजिए, शहद शामिल करके इन चीज़ों का आप कहवा इस्तेमाल कीजिए। ये बड़ी तेज़ी के साथ बलगमी मवाद का बॉडी से इखराज करेंगी, सांस वाली नालियों की तंगी को ख़त्म करेंगी, उससे ब्लड सर्कुलेशन भी बेहतर होगी और बलगम का इखराज होने के साथ इंशाल्लाह खांसी से भी आपको तेज़ी के साथ रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। चौथे नंबर पर आप नीम गर्म पानी के साथ हल्दी इस्तेमाल करें। हाफ टी स्पून दिन में 2 मरतबा आप हल्दी ले लें, जो क़ुव्वत मुदाफ़त को भी बहुत सपोर्ट करती है मर्ज़ के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। नेचुरल सबसे बेहतरीन चीज़ अंदरूनी सोचों को ख़त्म करने के लिए अगर कोई मुझसे पूछे तो मैं उसे कहूँगा कि वो हल्दी ही है और इसके मैंने हमेशा बहुत अच्छे नताइज पाए हैं। हल्दी का इस्तेमाल करें। 5वें नंबर पर एच पायलोरी के इलाज के सिलसिले में जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें मैंने ये नुस्खा बयान किया है। हल्दी, सौंफ और मलठी, ये तीनों चीज़ें हम वज़न लें और इनको पीस लें। हाफ टी स्पून दिन में 3 मरतबा आप ये भी नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह 2-3 दिन के अंदर आपकी तबीयत
बेहतरीन हो जाएगी, यानी बड़ी तेजी के साथ आप ठीक होना शुरू हो जाएंगे। छठे नंबर पर हम बात कर लेते हैं कुछ बाजार के मरकबात की। तो मौसमी खांसी जो हमें परेशान करती है, उससे निजात पाने के लिए हमें बहुत सी अच्छी अदविया मार्केट में अवेल है हमारे लिए। उसमें अशरफ वालों का लंगजोल बहुत अच्छा है, अजमल का शरबत बनफ्शा बहुत अच्छा है, करशी का लाल शरबत के नाम से एक मुरक्कब है वो बहुत अच्छा है। लौके खियार शंबर आप किसी अच्छी कंपनी का ले लें, नीम गर्म पानी में वो डालकर इस्तेमाल करें, उसके बहुत अच्छे नताइज हैं। लौके पिस्ता के बहुत अच्छे नताइज हैं, और मुख्तलिफ कंपनियों की और भी काफ़ी प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन इतना आपके लिए जान लेना काफ़ी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए मुफीद रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।